भाई ये तो ऑनलाइन सेल करता है, इसको हम पैसे करवाएंगे तो ये हमारे पैसे खा जाएगा, हम लुट जाएंगे, मर जाएंगे, हमें चीज नहीं मिली, हमारे फलां रिश्तेदार ने पैसे करवाए, उसको उसके बर्ड ही नहीं मिले, उसके पैसे खा गए। तो भाई अगर आपको ये डाउट हो रहा है, आप मेरी आईडी चेक करो और मेरा जो कस्टमर फीडबैक है वो चेक किया करो। सबसे बड़ा आपके पास प्रूफ यही है, आप मेरी पुरानी वीडियो देखो, उसको कमेंट सेक्शन पढ़ो, अगर मैंने किसी के पैसे खाए हो तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में एक्सपोज करेगा। अगर मैं उसको नंबर से ब्लॉक कर देता हूं, फर्ज करो कि आपके मैंने पैसे खाए, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी एक्सपोज करोगे। अगर किसी के मैंने 1520 खाए हो तो आप वहां से अपनी तसल्ली किया करो। अगर आपका दिल मुतमैन हो, आपको लगे कि हाँ ये रियल काम कर रहे हैं, हमारे पैसे नहीं खाएगा, तो फिर मेरे साथ रब्ता कर लिया करो। ये येलो रिंग लाइट के चेक कर लो, मिल जाएंगे। रब्ता नंबर नोट कर लें 030887144761। मेरी लोकेशन लाहौर में, डिलीवरी ऑल ओवर पाकिस्तान।